गर्मी से परेशान तोते को उसका इंसान बर्फ के चूरे से रगड़ रगड़ कर नहलाता है। फिर वो उसे कुल्फी खिलाकर चारों तरफ ठंडी हवा करता है। पर तोता झल्ला जाता है और जमीन पर पड़ा पंखा उठाकर जोर से तोड़ देता है। बस तभी इंसान कबूतर को बुलाता है। एक सफेद कबूतर ट्रैक्टर में भरकर बर्फ लेकर आता है। फिर इंसान और कबूतर मिलकर बर्फ का एक प्यारा सा घर बनाते हैं। तोता उस घर के अंदर जाकर बैठता है और ठंडी ठंडी बर्फ में आराम करने लगता है। तोता, इंसान और कबूतर तीनों बहुत खुश हो जाते हैं। लेकिन फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।